मत करो ते दुध पियो थोड़ी मैं भुखा हाँ उस नस्ल दी जेड़े फल ते भाजन पुछदी ने इयां कुतकारियां का मेरे कम और दो जने आओ तू मेरी कुतकारियां कटियां का जीवन मेरा थान लसाई रहे पता कुछ वाला बंदे दस कहती मां दो बंदे होंगी आई और तो नसीबा बड़ी मैं कोई मौरी हां चलो करो माई की खिदमत करो तो चुगो बड़े मैं तो खिदमत करने वाला चौनी तुसी आप बड़े शौक थोड़ा गाँव जनवा ना लाए लाइने सजी मोट मार के दे मुंह रजाई रेंगे का याद आज आ तू फौत ही नहीं हो मैंने मोटा ला माल इनु खवेने तो 2 दिवस दे पीने याद ही टिके गल संतर ते कोई सारी थकियां होंदी काई किदू होंदी चुई काई किदू होंदी अरमान इसे गाल दाए पे मेरा दूध पियो वेच ते हक बन जाए नांदा उम्र हज करेंदा कि पियो पुत्र मोट ते लाग बड़ा अक्सर भाई तक कसु वो गा करेंगे वो मैं को तोड़े नाल वे सारी बात तमीज ही ना असील बड़ी हनी बाड़ा ही नुबा मेला हुकम आप क्यों कटी करे और ये सिर्फ 2 धारा जेड़ी होती ना समझ मरे ओ नंबुले दे बना ले आ मुल्ला तो दियो जैसा मिलिए नहीं हां बस 2 टाइम तो तू आवे एडे नहीं जो थान फाते मेरा गागर ज दिता ने आप बाहर भाग गए ओ बड़ा सादा फिरा है हफीज की आदत नहीं दे के थोड़ो नु भाव समझाई रखो तो इको थान गुट्टी रख दे नु विड्डा पिया गला वो गुट्टा ना नहीं पिया हो तेरे कट्टे जाक मारे वणी नहीं देती ओ एडी चंगी है तोड़े घर वंदी है तोड़े बाहर सुत पे न दो दिवा ओ एदा ना बोल खानियां बना लिए तू कोस वैसे ओ दे बेल बुद्धि बदल लगन बड़े बा सपून हटे न पता हो ना कुछना ऐसा ये ज्यादती नहीं दूध मेरा दूध दिन तो मेरे पोत में गुच्चा चाड़ियो है ओ गुट्टे ले किसी ने गली यारी वाला नहीं मैं तोड़ा अपना ईमान एल हदीस 9 वे आ तो तू यारी वाले दे ओनु डोली देंदे ने जीवना का कर लियो एक मस बांधा मरना कोई नहीं तो दोस्त दी गाल दो बस सुच्चा तो कर लियो मैं सुबह थोड़ी खलिया हूं मैं बोलण वाली ने बोलना तो है जे तू बारे हर कोई कलमा पढ़दा सा भाई नहीं जाते वदे पियो मैं बोलियो राणा कोई नहीं बेटा ये तो मारे त्रास हो लग एक टाबले त्रास हो है तो मैं तो चूर बुड्ढा वो मेरी मर्जी भावे मैं ना रहा मां को बैठो मत हाथ वे जुना पोसी मेरे पोसी मां को बैठो मनु बंदा बाजी फोसी होई वाला का कानू पता नहीं है त्रास वाला था काल जीवने मेरे कावेर तू कि तू मुंगोर भी दा 12 घर च रखे ले बाल खांडरा ला ते खा गन मैं उन्ने खर्चे जीवन पियो साथ मरेंदा वो को कटे तरह रिंगदा जो ठीक है जो बंदा तू बाजे तो जिंदगी है पता मैंने पता ही कोई नहीं जाते अंदर इतना निकलता कर की तदवा तू ठीक है वाली नहीं तू त्रास हो टप वाली आ तू ये जो मना बड़ा आयो हां है जेड़ा अल्लाह मैंने साई दिता
जेड़ा अल्लाह मैंने साईं दिता मैं छेक ते मूत्र चा जीवना बोट ते मार ये इतना ढेर करे थे पिछले दिन बेटी आई तो काम हुआ वहां में कमजोरियां सदा दुआ बहना ने बच्ची कोई आदा दावा करे तन्नू एन वक्त लगे तू बहना दा बाणा बना त्यो करके इन्ने मुंह वंजी भी जिवें प्यो दा वंजी अच्छा त्यो ना करिए तो तू साहब औलाद होंदी हो और अगे ਅਸੀਂ ਸਮਝੇ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਹਾਲਾਂਕਿ ਤਾਜ਼ਾ ਚੋਏ ਨੇ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਦੁੱਧ ਪਤਲਾ ਹੈ ਸੌਣ ਤਾਂ ਸਹੀ ਇਕਬਾਲ ਹਲੋ ਬੰਦਾ ਪਰਾਂ ਦੀ ਇਸਤਰੇ ਝੂਠੀ ਗਿਆ ਤਾਜ਼ਾ ਚੋਇਆ ਜਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਇਹਦੇ ਚ ਪਾਣੀ ਪੀਓ ਨੋ ਤੇ ਵੇਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨੋਣ ਤੇ ਚੜ ਗਏ ਸੀ ਹੁਣ ਅਸਲ ਉਹ ਤੂੰ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਜਹੀ ਮੈਨੂੰ ਕੱਟੇ ਤੇ ਲਾੜ ਛੱਡ ਕੇ ਛੋੜਨਾ ਪੈਂਦਾ ਦੋ ਦਿਹਾੜੇ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਕਾਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ ਭਾਈ ਆ ਛੋਟਾ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਪੁੱਜੇ ਮਰਦਾ ਲਾਨਤ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ भाई तू सोचता बावला माल जाते कट्टा हो पता है कि फलता चटा के चोर असा सियाणियां मैं हाल हाल खतनी है मेरा पुत्र किते गया ये तुआडन जेड़े बार आमदन पुछदे ही पिटेनी है एडा सोला मेरा पुत्र किते गया हमारे मां सच्ची करे थी मैं सच्ची करे दी बेटी ओदे पोर दी तो बात माला तो कोई गिला नहीं है तू डर लेना बन्नू नहीं बंदे छुईंदा तेरा है ये चोरी मान ना लेंदा रे ते जेड़ी हालत तू कीती है मुंह जंगल च देवनी दी मुंह मेरे पुत्र दे मुंह ते मुक्का मारिया ओ तोड़ा तकरार तो ओदे नाल लग गया मेरा ते चड्डा हुए आंकड़ा खड़ा है ये तो रानो रति मां दस्या जा कसवार दा पेछा ढिलो हुंदा भाई पक्के ही पता पिया लगी एक कसवार साडे माले रांदा पट्ठे कई ना 2 महीने ने सुक्का वगाई रखे ए साडा हक आदा सी मुंह ते केड़ा नूर ही मैं नहीं ये गल करनी मेरा नूर पियो जा क्यों भाई पाक साफ पियो ये जेड़ा का पानी ला के बिच जो ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੀ ਹੋਣਾ बिल्कुल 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 नहीं गाल ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਖਾਰਾ ਨਿਕਲਦਾ ਹਾਂ ਵੱਡੀ ਮਾਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਮਾਨ ਕਰੇ ਹਾਂ ਵੱਡੀ ਮਾਈ ਦੋ ਡੰਗਾਂ ਦਾ ਰਿੜਕਿਆ ਚਟੂਰੀ ਬੰਨ ਤੇ ਮੱਖਣ ਕੱਢਣਾ ਪਿਆ हां पहली तो पूयू का नहीं होता तो चड्डा ही बैठी नाल देखा आ जेडी पर नीली वाली बैठी भावे बैटरी नाल ही वे दियो दूया नालों मेरा दोस्त ज्यादा है ये यार दुनिया गैरत तो देनी मैनू बच्चाई अंदर करो कुरैशियां दी नजर लगदी है इंजे मोड़ चुके हैं ना इस बूटे गैरत का ही नहीं ना गब्बना भी मेरे मथे नूर शाह लग रही है ता काला कटा जब अगे मैं आखे जरा मां नु टकरा मरेंदा पी नूर शाह दी कोच इना चल बस खुदा पुछदा नहार बंदे अलग मैं सील हम 2 बार इकबाल मैंने बुला दीता खुदा फाती लिया हां से बंदा साथ ठीक है मैं ईमान करो और पुत्रा तो पूछता कि ना केड़े पासों दे बना ऐसे मालिक बदतमीज ने चड्डा तेरा धोते ने चोंदे मेनू पे ओ तेरे जड़ियां की छट्टा मदे संगा दे भैया जान छुड़ाई वे छोड़ दादी के बैठा आए नहीं वो बड़े ओई आपके नाम जुएंदे ओई हाजी ताले मिराली जुएंदा कि जग पिया ने संगात मोड़ गाड़ बनना बाज नु
ਦੋ ਚਾਰ ਦੂਆ ਭਾਂਡਾ ਚਾਵਣ ਗਏ एडे उल्लू दे पट्ठे नहीं आज तक ही ना मेरी धार नहीं लगी ਬਾਂਡਾ ਹੀ ਨਾਂ ਦਾ ਗਲਤ ਆਈ ਢੋਦੀ ਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਿੱਟ ਗਈ ਹੈ ਮੁਕਾਲਾ ਮੇਰਾ ਅੰਦਰ ਮੁਕਾਲਾ ਤੇਰਾ ਨਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਤੇਰੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਕਈ ਚੰਗੀਆਂ ਜਿੱਤੇ ਤੇ ਨਾ ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਦਾਦਾ ਮਾਰ ਹਾਂ ਮੋੜੀ ਉਹਨੇ ਨੱਚੀ ਖਾਣੀ साड़ी मर्जी होगी ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਕੰਮ ਮਿਲਦਾ ਉਹਨੇ ਮਿਲਿਆ ਨਾ